इंडिया के 10 सबसे फनी और अजीब रेलवे स्टेशन के नाम जो कि आपको हंसने पर मजबूर कर देंगे, और जिसने भी ये नाम रखा होगा उसे आप बस एक ही बात कहोगे, कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। नंबर 1 लौंडा जंक्शन जो कि कर्नाटका में। नंबर 2 भैंसा रेलवे स्टेशन जो कि यूपी के आगरा में। नंबर 3 पनौती रेलवे स्टेशन जो कि यूपी में। नंबर 4 टट्टी खाना रेलवे स्टेशन जो कि तेलंगाना में। नंबर 5 दीवाना रेलवे स्टेशन जो कि हरियाणा में। नंबर 6 कर्नाटका में मौजूद कुत्ता रेलवे स्टेशन। नंबर 7 बाप रेलवे स्टेशन। नंबर 8 काला बकरा रेलवे स्टेशन। नंबर 9 राजस्थान का साली रेलवे स्टेशन। नंबर 10 ये तो सबसे आगे भोसरी रेलवे स्टेशन।